जंगल के एक पुराने पीपल के पेड़ पर रहते थे दो पंछी। एक रंग बिरंगा चुलबुला तोता टुन्नू और दूसरा चालाक मगर थोड़ा घमंडी कौवा कालू। टुन्नू दिन भर पेड़ की डाल पर बैठकर नमस्ते, क्या हाल है जैसी बातें करता और सबका मनोरंजन करता। वहीं कालू सोचता था कि उसकी काली चमचमाती पंख और जोरदार आवाज सबसे बेहतर है। एक दिन दोनों में बहस हो गई कि कौन ज्यादा समझदार है। टुन्नू बोला, बातों से दिल जीतना भी एक कला है। तो कालू हंसकर बोला, अरे मैं तो आकाश का राजा हूं। तभी पास के गांव में एक बच्चा पेड़ से गिर गया और जोर से रोने लगा। टुन्नू तुरंत उड़कर गांव वालों को बुलाने चला गया, जबकि कालू बस ऊपर से देखकर सोचता रहा कि कोई और मदद करेगा। गांव वाले आए, बच्चे को बचाया और सबने तोते की समझदारी की तारीफ की। कालू शर्मिंदा हुआ। उसने टुन्नू से माफी मांगी और कहा, शब्दों से नहीं, कर्मों से पहचान बनती है। टुन्नू मुस्कुराया और बोला, सच्चे दोस्त वही होते हैं जो एक दूसरे से सीखते हैं। उस दिन से टुन्नू और कालू ना सिर्फ अच्छे दोस्त बने, बल्कि पूरे जंगल में मिलकर समझदारी और मदद की मिसाल भी।